हमारे घर में ज़्यादातर सब्जी वीर के पापा ही खरीद कर लाते हैं। मैं तो बस कभी कभी ही मार्केट जाती हूँ और उन्हें आजकल सेमी इतनी अच्छी लगती है कि हर 2 दिन में सेमी खरीद कर ले आते हैं। सेमी तो मैंने सुधार लिए, साथ में टमाटर प्याज भी काट लिए और आज की सब्जी में पानी बिल्कुल भी नहीं डाली, एकदम सूखी सब्जी बनाई। और जब भी मेरे मसाले वाले डब्बे खाली होते हैं मैं डब्बे धो लिया करती हूँ, तो ये डब्बे भी मैंने सुबह धो लिए हैं। एक डब्बा तो मैंने रख दिया और दूसरे में चाय पत्ती भरने लगी, पर चाय पत्ती का पैकेट इतना बड़ा है कि आधी चाय पत्ती बच गई।